हमेशा की तरह आज भी मेरे बिल्लियों ने मुझे दम कर कर आराम फरमा रहे हैं। चलो देखते हैं। ये देखिए मैडम जी आराम फरमा रहे हैं और यहाँ बाजुक भाई साहब। और मुझे करियर की टेंशन है और असेसमेंट पे असेसमेंट लिखना है। और ये देखो, ये तो भाई साहब तो ऐसे सो रहे हैं जैसे इनका कुछ है ही नहीं, बस खाए और सो जाए। और अब ये अगर मैं चीज़ें यहीं रखूँगा तो ये पूरे तोड़ डालेंगे, बहुत कतड़ डालेंगे उठकर। और जब से दम कर कर अब सो रहे हैं देखो। और मुझे असेसमेंट पूरा करना है, अब ये सो रहे हैं तो ही अब मैं कर ले सकता हूँ। अब एक बार मैं आपको बताता हूँ, अब नहीं उठेंगे ये देखिए, बस एक बार खा लिए बस। अब मैं आराम से अपना असेसमेंट पूरा कर लूँगा।